أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ماہ ذیلقعد کا بابرکت مہینہ شروع ہو چکا ہے اور اس بابرکت مہینے میں ایک بہترین تاریخ ہمارے آٹھویں امام امام علی رضا علیہ السلام کے حوالے سے گیارہ ذیلقعد کے حوالے سے آتی ہے اور یہ ہمارا طریقہ ہے یہ ہماری ریت ہے یہ ہماری ثقافت ہے یہ تعلیمات اہل بیت کا حصہ ہے کہ اگر کوئی تاریخ کوئی دن اہل بیت کے حوالے سے خوشی کا ہوا کرتا ہے تو اس دن ہم بھی خوش ہوتے ہیں اور اگر کوئی تاریخ کوئی دن کوئی موقع اہل بیت کے حوالے سے غم کا ہوتا ہے تو ہم بھی غمگین ہوتے ہیں اور یہ کم از کم طریقہ ہے اہل بیت سے اپنی اتحاد یگانگت محبت جتانے کا کہ ان کی خوشی میں ہم خوش ہیں اور ان کے غم میں ہم غمگین ہیں ورنہ تو اعلیٰ ترین ہدف اور منزل یہ ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلیں اور ان کاموں سے احتراز کریں جن سے وہ ناخوش ہوتے ہیں اور ان کاموں کو انجام دیں جن سے وہ خوش ہوتے ہیں یوں تو ایک ڈیڑھ گھنٹے میں آٹھویں امام کی تمام سیرت کا مکمل احاطہ کرنا مشکل کام ہے بلکہ ناممکن کام ہے لیکن جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک طریقہ ایک مقصد یوم ولادت یا یوم شہادت کو منانے کا یہ بھی ہوتا ہے کہ اس بہانے ہم اس امام سے متعلق ایک معلومات کا ذخیرہ کسی حد تک اپنے اندر جمع کر لیں کہ جس کی شہادت یا ولادت منا رہے ہیں چنانچہ بہترین وقت ہے کہ جمعرات کے دن غالباً گیارہ ذیلقعد پڑے گی آج ہفتے کا دن ہے امام کی ولادت کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی تو پہلے سے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کر لیں امام کے متعلق معلومات کو جمع کر لیں اور اپنے بچوں اپنے گھر والوں اپنے رشتہ داروں اپنے اڑوس پڑوس خیر خواہوں کو یہ معلومات پہنچائیں ان کو ذہنی طور پہ ان کی ولادت کے آنے سے پہلے تیار کر لیں تاکہ ان کی ولادت والے دن ہم ولادت کو کما حق ہو منا سکیں اور اس کا حق ادا کر سکیں اور منانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم خوش ہوں اور خوش ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہر اس چیز سے خوشی کا اظہار کیا جا سکے جو ہمارے لیے ممکن ہو اچھے کپڑے پہن کے اچھے کھانے کھا کر ایک دوسرے کو مبارکباد دے کے اور سب سے پہلے زمانے کے امام کو ہدیہ تہنیت پیش کر کے کہ آپ کے جد کی آج یوم ولادت ہے اس کے حوالے سے ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں یوں تو چھٹے امام کے حوالے سے مختلف زاویوں سے ان کی زندگی پر نگاہ ڈالی جا سکتی ہے وقت کی کمی کے پیش نظر محدود مدت میں ایک گھنٹہ یا ایک گھنٹہ تیس منٹ کے دوران جن جن مراحل سے انشاءاللہ گزر کے ان کی حیات طیبہ سے ہم موتی سمیٹنے کی کوشش کریں گے وہ آپ کے سامنے ہیں ہماری گفتگو کا پہلا مرحلہ امام سے متعلق تعارف دوسرا مرحلہ نسِ امامت یعنی کس طرح آپ کی امامت ثابت ہوتی ہے تیسرا مرحلہ بادشاہان وقت آپ کے زمانے کے کون کون سے بادشاہ گزرے ہیں آپ کے زمانے میں اخلاقی پہلو جو کہ اہم ترین پہلو ہے جس کو اپنا کر جس کو عملی زندگی میں ڈھال کر ہمیں اپنی زندگی کو درستگی کی طرف گامزن کرنا ہے اعترافات امام کی پد آور شخصیت کے حوالے سے غیر شیعہ افراد کے کرامات جو کہ جز ہے ایک نبی کی نبوت کی طرح امام کی امامت کا عزاداری کس طرح مختلف ہے امام کے دور میں اور دیگر امام کے دور میں شہادت کس طرح واقع ہوئی کس نے شہید کیا اور کیوں کیا اس کے اثرات ازواج و اولاد ہلکا سا تعارف
और आखिर में अस्हाबो तलामज़ा, यानी आपके कंपेनियंस, आपके दोस्त अहबाब और वो अफराद जो आपके सामने ज़ानू तलमस तय करते थे। आइए गुफ्तगू के पहले मरहले यानी तआरुफ़ की तरफ चलते हैं, लेकिन इससे पहले एक बुलंद तरीन सलावत। विलादत, जैसे कि आपको बताया गया कि 11 ज़िलक़ादा 148 हिजरी, कुछ रिवायात के मुताबिक 11 ज़िलहज 153 हिजरी, ज़्यादा मशहूर रिवायत 11 ज़िलक़ाद 148 हिजरी की विलादत है। शहादत की तारीख 23 ज़िलक़ादा 203 हिजरी और एक रिवायत के मुताबिक 17 सफ़र 203 हिजरी, यानी विलादत में तारीख और साल दोनों में इख्तलाफ है लेकिन एक तारीख और साल मोतबर है। इसी तरह शहादत में तारीख में तो इख्तलाफ है लेकिन सन हिजरी में इख्तलाफ नहीं, 23 ज़िलक़ाद और 17 सफ़र। यूँ समझ लीजिए कि 11 ज़िलक़ाद विलादत है, उसके 12 दिन बाद शहादत, आसानी के लिए इस तरह आप याद कर सकते हैं, वरना 17 सफ़र भी इमाम की विलादत शहादत मनाई जाती है। वालिद, इमाम के वालिद खुद इमाम, जैसे कि आपको मालूम है हमारे सातवें इमाम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, वालिदा नजमा खातून के बारे में तवारीख में तफसील के साथ दर्ज है और कहा जाता है कि आप मगरिब से ताल्लुक रखा करती थी, यानी मगरिब से आई थी और एक कनीज थी और आपकी शादी की पेशनगोई खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खुद रसूल अल्लाह ने सातवें इमाम के ख्वाब में आके ये बशारत दी थी और ये कहा था कि ये खातून जो है वो आठवें इमाम की वालिदा बनेगी। और कहा यह जाता है कि हमारे सातवें इमाम के ख्वाब में आके रसूल अल्लाह ने जब ये बशारत दी और इन खातून का तस्करा किया जो उस वक्त कनीज थी और मगरिब से ताल्लुक़ रखती थी, और ये भी बताया कि फला बाज़ार में ये बतौर कनीज फरोख्त हो रही होंगी, जाओ जाके इनको ख़रीद दो, तो हमारे सातवें इमाम अपने सहाबी के साथ उस बाजार गए और वहाँ पे मौजूद एक मगरिब से आए हुए शख्स मुखातिब करके कहा कि तुम्हारे पास कितनी कनीज़ें हैं, मैं उनको देखना चाहता हूँ। उस मगरिब से आए हुए शख्स ने तमाम कनीज़ें दिखाना शुरू कर दी एक के बाद एक, लेकिन इमाम को अपनी मतलूबा कनीज यानी अपनी मतलूबा शख्सियत जिसका तज़किरा रसूलुल्लाह ने ख्वाब में किया था नज़र नहीं आया। तमाम कनीज़ों को देखने के बाद इमाम ने उस मगरिब से आए हुए शख्स से इसरार किया कि तुम्हारे पास कोई और कनीज़ है तो दिखाओ। उसने जब इनकार किया और इमाम के मजीद इसरार पर उसने बताया कि मेरे पास एक कनीज़ मौजूद है लेकिन वो बीमार है, इमाम ने कहा मैं उसे देखना चाहता हूँ, इसके बावजूद उस शख्स ने इमाम को दिखाने से इनकार कर दिया। इमाम वापस आ गए और दूसरे दिन फिर दोबारा अपने उसी सहाबी को कुछ माल देकर उसी बाजार में भेजा और कहा कि देखो अब वो शख्स इस कनीज को इस खातून को फरोख्त कर रहा होगा और इतने दाम में फरोख्त कर रहा होगा, वो जितने दाम बताए तुम उससे वो कनीज इतने दाम में खरीद ले। अब वो सहाबी जाते हैं और वो शख्स वहीं खड़ा होता है, जितने वो पैसे बताता है ये सहाबी उसको दे देते हैं। जब ये सहाबी जाने लगते हैं तो उस शख्स ने वो सहाबी से पूछता है कि वो तुम्हारे साथ जो बुजुर्ग आए थे वो कौन थे। सहाबी कहते हैं कि वो बनी हाशिम के बहुत बड़े सरदार हैं। तो शख्स ने कहा कि मुझे मज़ीद उनका तआरुफ़ करवाओ, तो सहाबी ने मज़ीद कुछ बतलाने से इनकार कर दिया। उस मगरिब से आए शख्स ने कहा कि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि मैंने खुद ये कनीज़ एक बहुत दूर दराज मुकाम से ख़रीदी थी और जब मैंने ये कनीज़ ख़रीदी तो वहाँ में मौजूद एक बूढ़ी शख्स ने मुझसे ये कहा कि ये कनीज़ तो तेरे काबिल नहीं, ये तो उसके काबिल है कि जो अपने दौर में रूए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा मुकर्रम बुज़ुर्ग इंसान होगा और इसके बदन से वो शख्सियत पैदा होगी जो ख़ुद अपने ज़माने में तमाम अफराद से कुर्रे ज़मीन पर मुकद्दस और बरतर होगी।
एक दुरूद पढ़ते हैं मोहम्मद। इन खातून के हमें मुख्तलिफ नाम लिखते हैं मिलते हैं, यानी इमाम की वालिदा के नजमा खातून, तुकतम, अरदा, समाना, उम्मुल बनीन, खिजरान, सकुर, सकर, शकरा, और आठवीं इमाम की विलादत के बाद इन तमाम नामों या अलकाबों को भुला दिया गया और लोग फकत आपको ताहिरा के लकब से याद करने लगे। खुद इमाम का नाम अली, अहले बैत और सिलसिला इस्मत में तीसरे अली, पहले अली मुर्तज़ा, दूसरे अली इमाम जैनुल आबिदीन और तीसरे खुद इमाम रज़ा। यहाँ ये बात वाज़ह कर देनी ज़रूरी है कि इमामों के और अहले बैत के नामों पर अपने बच्चों के नाम रखना खुद अहले बैत और हमारे आइम्मा की सुन्नत है और इसकी इब्तिदा खुद उन्होंने ही की। अगर वो चाहते तो खुद अपने लिए, अपने बच्चों के लिए जिनको इमाम होना था मुख्तलिफ नाम रखते, 12 अफराद हैं, 12 इमाम हैं तो 12 नाम होते। लेकिन जिस तरह हमारे यहाँ एक रिवाज है कि अगर ख़ानदान में, दूर दराज मोहल्ले में, दूर दराज इलाकों में भी कोई नाम नज़र आ जाए जो कॉमन हो जाए तो हम कहते हैं भाई ये नाम तो रखा जा चुका, हम ये नाम दोबारा नहीं रखेंगे। लेकिन आप देख लीजिए, आपको एक ही मोहल्ले में एक ही ख़ानदान में कितने ही लोग अली नाम के मिल जाएंगे, लेकिन आपको इस नाम के नएपन में कभी भी पुरानापन नज़र नहीं आता कि नाम पुराना हो गया है, कोई और नाम रखो। फातिमा नाम के कितनी लड़कियां मिल जाएंगी, जैनब नाम की कितनी लड़कियां मिल जाएंगी, हसन हुसैन नाम के कितने, बड़ा जिसे कहते हैं कि भोंडा नुक्ता है, शायद बड़ी अजीब मिसाल है, लेकिन कहा यह जाता है कि अगियार में अगर किसी मुसलमान को पुकारना हो या किसी मुसलमान का नाम लेने का आप उससे इरादा करें कि तुम किसी मुसलमान का नाम बताओ, कोई क्रिश्चियन हिंदू आपके सामने आए और उससे आप कहें कि तुम किसी मुसलमान शख्स का नाम बताओ, तो यकीन कीजिए उसके मुंह से मोहम्मद, अली, हसन, हुसैन, फातिमा, जैनब, अब्बास जैसे नाम निकलते हैं। दूर क्यों जाए, हमारे पड़ोसी मुल्क में जो फिल्में बना करती हैं जो कि पाकिस्तान दुश्मन या मजहब दुश्मन या इस्लाम दुश्मन, उसमें भी अगर किरदारों को मुंतखब किया जाता है मुसलमान किरदारों को, तो उनके नाम यही रखे जाते हैं। यानी अगियार के जहन में भी, गैर मुसलमों के जहन में भी अगर मुसलमान हैं तो बस इसी नाम के मुसलमान हैं, दूसरे नाम के मुसलमान मुसलमान कहने के हकदार नहीं। हालांकि देखिए, हमसे ज़्यादा मुश्किल दौर से गुजरा करते थे उस ज़माने में अहले बैत और उनके चाहने वाले, और ये बात भी तय है कि उस ज़माने में नामों से पहचान लिया जाता था कि कौन किस मकतबे फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता है, और नामों से उनको ज़दोकोब किया जाता था, तशद्दुद किया जाता था, ज़हनी और जिस्मानी तौर पे नुकसान पहुंचाया जाता था, इज़्ज़त और नामूस पर हमले किए जाते थे, फ़कत नाम से पहचान लिया जाता था कि कौन किस मकतबे फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता है। लेकिन उस माहौल में भी इमाम ने इस रीत को, इस सुन्नत को, इस तरीक़े को जिंदा किया, जारी किया और बेधड़क अपनी औलादों के नाम अहले बैत के और आइम्मा के नामों पे रखे, ताकि आने वाले लोग, चाहने वाले और अहले बैत से मोहब्बत रखने वाले लोग भी इस तरीक़े को अपनाएं, और जब ये नाम फैलें तो इनके असरात भी फैलें और इन नामों की जो तासीर है वो लोगों की ज़िंदगी में उतरें। कुन्नियत अबुल हसन, खुद इमाम अली की कुनियत अबुल हसन, अबुल हसन या लफ्ज़ अबू जो है वो बड़े बेटे के नाम से जो नाम मशहूर होता है उसको हम कुनियत कहा करते हैं, यानी हसन जो है उनके बड़े बेटे थे। वैसे आपकी मालूमात के लिए ये कुनियत बेटी के नाम से भी हो सकती है और ये कुनियत किसी भी रिश्तेदार के हवाले से हो सकती है, हत्ता के चचा मामू के हवाले से भी होती है, यानी जो शख्सियत ख़ानदान में मशहूर हो उसके हवाले से ये कुन्नियत मशहूर हो सकती है, लेकिन अमूमन इस कुन्नियत को बड़े बेटे की निस्बत से इस्तेमाल किया जाता है। इमाम के लकब, लकब वो हुआ करता है कि जो किसी शख्सियत की किसी खूबी की वजह से अवामुन्नास में मशहूर हो जाए, और आइमा के हवाले से अमूमन ये लकब खुद रसूलल्लाह और अल्लाह की तरफ से
मिला करता था। इमाम के बहुत सारे अल्फाज मशहूर हैं, एक लकब साबिर यानी सब्र करने वाला, एक लकब फाजिल फजल यानी एहसान करने वाला, रजी यानी राजी अल्लाह के दिए हुए अल्लाह की दी हुई नेमतों में राजी, कोई शिकवा शिकायत नहीं, वफी वफा करने वाला, अहद का वादों का पास रखने वाला, कुर्रतुल ऐनुल मोमिनीन मोमिनीन की आंखों की ठंडक। यहां मैं आपको अरबी से उर्दू में तर्जमा करने की एक टिप देते चले कि जब कोई मुरक्कब लफ्ज अरबी में या फारसी में आपके सामने आए तो उसका तर्जुमा करते हुए पहले आप अल्फाज का तर्जुमा करें अलग अलग और फिर उसको उल्टा पढ़ लें। कुर्रा यानी ठंडक, ऐन यानी आग, मोमिनीन यानी मुसलमान या मोमिनीन। अब उसको उल्टा पढ़ लिए, कुर्रतुल ऐनुल मोमिनीन मोमिनीनुल ऐनुल कुर्रा यानी मोमिनीन की आंखों की ठंडक। इस तरह फारसी में होता है किताब खुदा, खुदा की किताब, उसको उल्टा कर दें। तो मुरक्कब इजाफी या मुरक्कब अल्फाज को तर्जुमा करते हुए, बल्कि अरबी में अगर आप लोगों में से कोई अरबी सीख रहा है तो उसके लिए एक अहम हिदायत कि अगर अरबी में तर्जुमा करना हो तो अरबी में अमूमन जुमला जो है वो उल्टा करके तर्जुमा किया जाता है। जैसे हम कहते हैं दरवाज़ा खोलो, उर्दू में अगर हमें कहा जाएगा, वैसे तो बेहतर यही कि दरवाज़ा बंद रखें, क्लास डिस्टर्ब होगी, अगर आपको कहा जाए कि दरवाज़ा खोलो, दरवाजा पहले बोलेंगे हम, खोलना बाद में कहेंगे, ठीक है। अरबी में हम कहेंगे इफ्तहुल बाब, इफ्तह यानी खोलो दरवाजा। अगर कोई कहे कि खोलो दरवाजा, हम कहेंगे इसने अभी नई नई उर्दू सीखी है, हालांकि हो सकता है वो अरबी बोलने वाला हो और वो अपने एतबार से तर्जुमा कर रहा हो इफ्तहुल बाब यानी खोलो दरवाजा, लेकिन उर्दू में जो है उल्टा बोला जाता है, दरवाजा खोलो यानी ऑब्जेक्ट या मफ़ऊल पहले ही बोला जाता है और फेल बाद में आता है। अरबी में फेलो फाइलो मफ़ऊल ये तरतीब होती है, पहले फेल होता है फिर फाइल होता है फिर मफ़ऊल होता है। फेल यानी वर्ब, फाइल यानी सब्जेक्ट, मफ़ऊल यानी ऑब्जेक्ट, ये तरतीब होती है अरबी में, फेल फाइल मफ़ऊल। उर्दू में कुछ उल्टा मामला होता है, कम अज कम मफ़ऊल पहले आता है फिर फेल। गैज़ुल मुल्हिदीन, मुल्हिदीन कहते हैं जो अल्लाह को ना माने, एथीस्ट सेक्युलर। मुल्हिदीन पर गजब यानी आपकी शख्सियत मुल्हिदीन पर एक अल्लाह का गजब थी, तो गैज़ुल मुल्हिदीन मुल्हिदीन पर गजब, यहां पे भी तर्जुमा अगर करें तो तरतीब उलट दें। रजा ये वो लकब था जो इमाम का सबसे ज्यादा मशहूर हुआ। जैसे हम इमाम हमारे जो चौथे इमाम हैं उनका नाम अली है, लेकिन अली के नाम से कोई नहीं पहचानता, इमाम जैनुलाब्दीन के नाम से ज्यादा पहचानते हैं, हालांकि इमाम जैनुलाब्दीन उनका लकब है, जैनुलाब्दीन आबिदों की जीनत उनका लकब है, लेकिन जब तक हम जैनुलाब्दीन ना कहें फकत अली कहते हैं तो लोग नहीं पहचानेंगे कौन से अली, पहले अली, चौथे अली, आठवें अली। इसी तरह इमाम अली के आगे जब तक आप अली रजा ना लगा दें उस वक्त लोग नहीं समझते कि ये कौन से अली की बात हो रही है। सबसे ज्यादा मशहूर लकब था और इमाम रजा भी बोलते हैं तो लोग समझ जाते हैं किस इमाम की बात हो रही है, लोगों में बहुत मशहूर था, लोगों ने इस लकब को इतना बढ़ाया कि उनका असल नाम लोग भूल गए। हकीकत में ये लकब खुद रसूलुल्लाह का दिया हुआ था, लेकिन जब मामून ने उनको वली अहदी दी और उन्होंने चारों नाचार, जिसके बाद इस बात इंशाल्लाह किसी वक्त हम आपके सामने जरे गुफ्तगू लाएंगे, जब आपने मसलहतन उस वली अहदी को कबूल कर लिया तो न सिर्फ अपने चाहने वाले बल्कि अगियार भी आपके हलक़े अहबाब में, आपके चाहने वालों में शामिल हो गए और आपकी महफिल, आपकी मजलिस, आपकी दर्जगाह जो है वो हर खास आम के लिए, हर शिया और गैर शिया अफराद के लिए आम हो गई, यानी हर शख्स आपसे राजी हो गया। बस वहां से आपका ये लकब और ज्यादा मशहूर हो गया, पहले अपने लोगों में ये लकब मशहूर था, उसके बाद आम लोगों में भी ये लकब मशहूर हो गया, क्योंकि अपने और गैर दोनों किस्म के अफराद आपसे राजी हो गए और आपको इमाम अली रजा कहा जाने लगा। नसीम अहमद, हमारी गुफ्तगू का दूसरा मरहला, एक दुरूद पढ़ दीजिए। मोहम्मद ये जरूरी है
कि हर इमाम के हवाले से हमारे पास नसे इमामत मौजूद हो अगयार पे साबित करने के लिए, और ख़ुद अपने लोगों में ये साबित करने के लिए कि इमाम की तो बहुत सारी औलादें थी, किस बेटे की बात हो रही है। क्योंकि खुद शिया ग्रोह में भी बहुत सारे फ़िरके जो बने हैं, इस्माइली और बुहरी और दीगर फ़िरके, जैदिया या दीगर फ़िरके, वो इसी बुनियाद पर बने हैं कि इमामत की नस पे इख्तलाफ हो गया, या नस को नहीं माना गया, या अपने तई जो है वो कयास कर लिया गया कि इमाम की फलां औलाद इमाम होगी। तो इसकी नस सुन लीजिए, बहरुल अनवार में दर्ज है कि एक दफ़ा इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के ख्वाब में रसूलुल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद इमाम अली के साथ तशरीफ लाए, और आपके पास अंगूठी, तलवार, आसा, किताब खुदा और अमामत। जब साथ में इमाम ने पूछा ये सब क्या है, तो बताया गया कि अमामा अल्लाह की सल्तनत है, किताब खुदा खुदा का नूर है, आसा खुदा की ताकत और कुव्वत है, तलवार अल्लाह की इज्जत है, और अंगूठी इन तमाम चीजों की एक अलामत है। अब ये ओहदा इमामत तुम्हारे बाद तुम्हारे फर्जंद अली के पास जाएगा, यानी इमाम अली रजा के पास जाएगा। और आपको मालूम है जब ओहदा इमामत किसी के पास जाता है तो ये तमाम चीजें भी उसके पास जाती हैं। जब हमारे मौजूदा इमाम, जमाने हाल के इमाम जब आएंगे तो उनके पास भी ये तमाम चीज़ें तबरुकात मौजूद होंगी, और ये एक तरह की दलील होगी जो अपनी इमामत पर वो कायम करेंगे। इमाम ने ये ख्वाब सुनाकर अपने एक चाहने वाले को ये कहा, बल्कि उस चाहने वाले ने ये जब दरियाफ्त किया कि जब आप ना होंगे तो फिर आपके बाद कौन इमाम होगा, क्योंकि हर जाने वाले इमाम ने आने वाले इमाम की खबर दी है आपसे पहले, तो इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो वो जमाना और था, ये जमाना और है। तो पूछने वाले ने कहा कि अगर कोई शख्स आपके इस जवाब पर राजी हो जाए तो उस पर खुदा की लानत। कितना मजबूत ईमान था, वो समझ गया कि इमाम जो है मेरा इम्तहान लेना चाह रहे हैं और ये जवाब काबिल कबूल नहीं है। यानी नाउज़ बिल्ला दूसरे अल्फाजों में इमाम कहना चाह रहे हैं कि पहले तो ऐलान होता था इमामत का, आने वाले इमाम का, अब नहीं होगा, ये हो ही नहीं सकता। रसूलुल्लाह गए तो 12 इमामों का ऐलान, विलायत अली का ऐलान करके गए, अली गए तो हसन का, हसन गए तो हुसैन का, उसके बाद हर आने वाले इमाम का ऐलान हुआ। ये कैसे मुमकिन है कि सातवें इमाम के जाने के बाद आठवें इमाम का ऐलान ना हो। अच्छा, इसका भी तस्करा भी आगे आएगा कि आठवें इमाम की जो ऐलान इमामत है या नस है वो बड़ी तनाज़े के साथ लोगों में मशहूर हुई, और बाद में बड़ी मुश्किल से लोगों ने उसको कबूल किया, और बहुत से लोगों ने तो इनकार कर दिया। क्यों, इसकी वजह आगे आएगी। इमाम ने जब ये कहा, जब उसने ये कहा कि उसमें खुदा की लाना, तो जिस जवाब पे मुतमईन हो जाए मैं तो मुतमईन नहीं हूँगा, तो इमाम ने तबस्सुम फरमाया, यानी वो भाग गए कि ये हमारा पक्का शिया है। इमाम ने फिर उसको ये ख्वाब सुनाया कि जिस ख्वाब में उन्होंने रसूलुल्लाह और अली को देखा और ये तमाम चीज़ें देखी और रसूल का ये जो है वो जवाब सुना, बशारत सुनी। फिर इमाम ने उस शख्स को कहा कि देखो ये बात जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ इमाम अली रजा की विलायत और इमामत के हवाले से कि मेरे बाद मेरा बेटा इमाम अली रजा इमाम होगा, तो ये बात तुम फकत अहल अफराद को बताना, आकिल अफराद को बताना, हर किसी को नहीं बताते। फिर क्यों, हालात, हालांकि बहुत अच्छे हालात से गुजर रहे थे इमाम छठे, पांचवें इमाम और छठे इमाम बहुत अच्छे हालात से गुजरे थे, लेकिन उसके बाद सातवें इमाम के बाद हालात ने पलटा खाया और हालात अहले बैत पे तंग हो गए, ज़िंदगी तंग हो गई, और बहुत दुश्वार गुजार लम्हात और वो मुद्दत इमाम ने गुजारी है। 14 साल की कैदोबंद की मुसीबतें उन्होंने बर्दाश्त की और उसी हालत में उनकी शहादत हुई। 14 साल की दूरी के बाद लोगों को यकीन आना कि इमाम ने किसके लिए हमें कहा था, बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन इमाम ने किस तरह इस सूरत हाल को संभाला ये आपके सामने भी आएगा। इमाम ने जब ये ख्वाब सुनाया तो अपने चाहने वाले से कहा कि देखो ये ख्वाब, ये बात, ये बशारत और ये नस, नस नीम नून और स्वाद, नस कहते हैं किसी हुक्म का वाज़े कुरानी और हदीसी इस्तदलाल, यानी जो भी
बात आपसे कही जा रही है, जो हुक्म आपको सुनाया जा रहा है, वो कुरान या सुन्नत, कुरान या हदीस, कुरान या रिवायत में वाज़े तौर पर मौजूद है। ये तो ना एक्सट्रैक्ट करें, प्रयास करें, उसमें से बात को निकालें, इस्तेमाल करें, नहीं, इतलाक करें, नहीं, वाज़े तौर पर मौजूद है। जिसको हम कहते हैं नस, नस इमामत, यानी इमामत के मुतालिक कुरान या हदीस रसूल या हदीस अहले बैत में कोई वाज़े हिदायत। तो इमाम ने कहा कि तुम ऐसे शख्स को बताना जो उसका अहल वाकिल हो, क्यों कि अल्लाह फरमाता है इन ला यअमुरकुम अन तुअद्दुल अमानाती इला अहलिहा, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि उस अमानत को जो तुम्हें दी गई है अहल, उसके अहल तक पहुंचा दो। बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानत को उसके अहल तक पहुंचा दो, सूरह निसा आयत नंबर 58। फिर इमाम ने यह भी फरमाया कि क्यों जरूरी है, वमन अज़लमु मिम्मन कतमा शहादतन इंदहु मिन अल्लाह, और उससे पढ़कर जालिम कौन होगा जो उस शहादत को छुपाए जो अल्लाह की तरफ से उसको वदीयत की गई है। वमन अज़लमु, कौन होगा उससे जालिम, मिम्मन कतमा शहादतन, जो छुपाए शहादत को, इंदहु, जो उसके पास हो, मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से। अब मैंने तुम्हें ये शहादत, ये बशारत पहुंचा दी, वक्त आने पर आकिल, बालिग, शऊर रखने वाले फर्द तक ये बात पहुंचा देना, वक्त पड़े तो छुपाना नहीं, वरना अगर फितना फसाद फैलने का अंदेशा हो, जानो माल इज्जत खतरे में हो और मसाइल दरपेश हो तो उसको ना बताना। सूरह बकरा आयत नंबर 40 की आयत को इमाम ने उसके सामने पढ़ा। एक और इमाम मूसा कासिम अलैहिस्सलाम की गवाही अपने एक सहाबी ज़ियाद के मुतालिक, ज़ियाद के हवाले से, जब ज़ियाद ने यह पूछा, ज़ियाद बिन कंदी ने, कि इमाम आपके पास, आपके बाद मैं किसको इमाम मानूं, तो इमाम ने कहा इमाम अली रजा के की तरफ इशारा करके, ए ज़ियाद इनको पहचान लो, इनकी तहरीर मेरी तहरीर है, इनका कलाम मेरा कलाम है, जो ये कहें समझ लो कि ये मेरा कौल। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है ज़ियाद बिन कंदी ने बाद में इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम की इमामत का इनकार कर दिया। क्यों? फकत पैसों की खातिर। आपको इस उनकी हैरत होगी कि हमारे सातवें इमाम जब कैद में गए तो बहुत सारा माल, जाहिर सी बात है कैद में वो माल लेके नहीं जा सकते थे, तो जो माल बैतुल माल का माल समझ लिया, लोगों की तरफ से दिया गया माल, सदकात खैरात और दीगर चीज़ें कि जो इमाम के तसर्रुफ में होती हैं, उनको इस्तेमाल करता है लोगों की फलाह के लिए, इस्लाम की तरवीज और तरक्की के लिए, इमाम ने अपने करीबी साथियों में तकसीम कर दिया। अब जाहिर सी बात है गैर शिया या अजनबी अफराद या वो अफराद जो बहुत ज़्यादा इमाम से उनसियत ना रखते हो, पर उर्बत ना रखते हो, उनको तो नहीं देंगे, उनको देंगे जो उनके बहुत करीब वाले अफराद थे जिन पे वो भरोसा कर सकते थे जाहिरन, यानी तो कहा यह जाता है कि इमाम के करीबी साथियों में से कोई शख्स ऐसा नहीं था कि जिसके पास कसीर तादाद में मालो दौलत ना हो कि जब इमाम कैदो बंद की सऊबतें गुजारने के लिए जेल में। अब यकीन देखिए कि 14 साल कोई शख्स जेल में हो और उसका हजारों लाखों रुपया आपके पास हो तो नियत में फतूर आ ही जाता है। 70,000 दिरहम उस जमाने में बहुत बड़ी रकम थी। चनाचा ज़ियाद बिन कुंदी की नियत में फतूर आ गया, हालांकि इमाम का बहुत करीबी साथी, इतना करीबी साथी कि वो इमाम से रिवायत नकल कर रहा है, लेकिन जब इमाम का इंतकाल हुआ तो पहले उसने इमाम की शहादत का ही इनकार कर दिया कि नहीं, इमाम नहीं मरे। क्यों इनकार कर दिया? क्योंकि वो चाहता था कि इस बहाने वो रकम उसके पास रहे, जो भी उसका आके, उसको आके कहता, वो कहता नहीं, इमाम को इमाम तो इंतकाल नहीं किया, क्योंकि उसको मालूम है उसके बाद दूसरे इमाम आएंगे तो वो कहेंगे भाई जिन जिन के पास पैसा है इमाम का छोड़ा हुआ वो वापस लाके मेरे पास जमा करवाए। रसूल की शहादत के वक्त भी एक साहब ने कहा था कि अगर किसी ने कहा मोहम्मद की शहादत हो गई है, मोहम्मद इंतकाल कर गए, तो इस तलवार से उसका सर कलम कर दूंगा, उसके पीछे भी यही एक साजिश हमें नजर आती है। तो इस शख्स ने इमाम की शहादत का इनकार कर दिया, और यह भी तारीखों में मिलता है कि इमाम ने कई अफराद को जब पैसे दिए तो ये कहा कि इतने पैसे मैं वापस ले रहा हूं,
और बाकी पैसे आने वाला इमाम यानी मेरा बेटा अगला इमाम यानी इमाम अली रजा आके लेंगे। तो इमाम जब कोई रकम लेते तो छोड़ी हुई रकम है वो उसके पास रह जाती, और इमाम अली रजा जब आते उसके पास तो बतलाते कि इमाम ने यानी मेरे जद ने इतने पैसे लिए थे और इतने पैसे अब तुम्हारे पास मौजूद हैं, ये मुझे वापस कर दो। इससे खुद ब खुद साबित हो जाता है कि कौन इमाम है, क्योंकि इमाम को ही इमाम का अकाउंट मालूम होगा। हमारे ज़माने में हुंडी एक तरीका है, आपने सुना होगा, अब भी शायद होती है, एक ज़माने में बहुत आम थी, कि एक नोट को फाड़ दिया जाता था और वो नोट जो है वो आपके हाथ में होता था और दूसरा नोट का टुकड़ा उस शख्स के पास होता था कि जिसको आपको जाके पैसे देने या लेने हैं। दोनों नोट के टुकड़ों को मिलाया जाता था, जब वो दोनों नोट के टुकड़े मिल जाते थे एग्जैक्टली पजल की तरह, तो वो समझ जाता था कि ये वही शख्स है जिसको फलाने या मेरे दोस्त ने पैसे दिए हैं। अब तो बहरहाल एक अकाउंट नंबर आपको दिया जाता है और मुख्तलिफ बैंक के थ्रू जो है एक मुल्क से दूसरे मुल्क अमाउंट जो है वो ट्रांसफ़र हो जाती है। तो ज़ियाद बिन मुद्दीन ने पैसे की लालच में आकर इमाम की इमामत का, इमाम की पिछले इमाम की शहादत का, अगले इमाम की इमामत का इनकार कर दिया, और न सिर्फ इनकार कर दिया अपने साथ एक गिरोह तरतीब दे दिया कि जिन जिन लोगों के पास पैसे थे यानी सरमायादार तबका उन सब को अपने साथ मिला लिया, और ये कहा कि हम जो है ये पैसे नहीं देंगे, और हमेशा कहे कि इमाम का इंतकाल इमाम की शहादत नहीं हुई है। और उसके बाद अगर कोई ये पैसे लेकर अपने पास मौजूद पैसे लेकर इमाम अली रजा के पास जाता और ये कहता कि ये पैसे मौजूद हैं ये ले ले मैं आपको इमाम मानता हूँ, तो ये अफराद ज़ियाद बिन कुंदी की सरबराही में उसके पास जाते उसको रिश्वत देते कि देखो हमारे पास 70,000 हमारे पास 50,000 हमारे पास इतने हज़ार मौजूद हैं, उसमें से हम 10,000 दिरहम तुमको देने के लिए तैयार हैं, लेकिन तुम अपने पैसे वापस ना लौटाओ। ये काम भी, ये धंधा भी और ये कारोबार भी लोगों ने शुरू कर रखा था। तो उस ज़माने में भी ऐसे लोग मौजूद थे, इस ज़माने में भी ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो इमाम की इमामत का इनकार कर देते हैं फकत पैसे की और दुनिया की लालच। इसके अलावा एक और मर्तबा हमारे सातवें इमाम के पास एक सहाबी आया, तो इमाम ने इमाम ने अपने साहबजादे इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करके कहा कि वो यानी इमाम अली रज़ा वो मेरे साथ किताब जफर और जामिया का मुताला करते हैं, और इनका मुताला वही कर सकता है जो नबी हो या वसी नबी हो। किताब जफर और जामिया दो किताबें हैं जिनको रसूलुल्लाह ने इमाम अली को इमला करवाई थी, डिक्टेट करवाई थी, और इस किताब में आदम से लेके खातम, खातम से लेके कयामत तक के हालात दर्ज हैं, हर बड़े और छोटे मसले से मुताल्लिक उनके हल दर्ज हैं, हत्ता के खराज तक की दियत मौजूद है। लेकिन ये किताब फकत और फकत आइमा की तहवील में, खुद रसूलुल्लाह की तहवील में थी, आम इंसान की दस्तरस नहीं थी। अब आप ये कहें कि भाई इस किताब की रसद, इस किताब तक पहुंच आम लोगों को भी होनी चाहिए, तो याद कीजिए जब मौला रसूल की शहादत के बाद 6 महीने गोशाए नशीन हुए और कुरान की तफसीर लिखी हर आयत की शान नज़ूल के मुताबिक, और उस मुफस्सल तफसीर, मुस्तनद तरीन तफसीर को मस्जिद नबवी में लेकर आए और ये कहा कि देखो लोगों इस कुरान की मुकम्मल तफसीर मैंने लिख दी है और हर आयत का शान नज़ूल भी लिख दिया है, और जब आप शान नज़ूल किसी आयत का लिख दें इसका मतलब ये होता है कि उस आयत का मफहूम बेऐन ही वही आपके पास पहुंच गया कि जो मकसद था, चाहे वो आयत विलायत हो, आयत मुबाइला हो, आयत गदीर हो, आयत तकमील दीन हो, कोई भी आयत हो। लेकिन लोगों ने क्या कहा कि हमें तुम्हारा कुरान नहीं चाहिए, हालांकि वो कुरान वही था जो लोगों के पास था, लेकिन तफसील के साथ, तफसीर के साथ, तशरी के साथ, तौजी के साथ, तदबीख के साथ, इतनाब के साथ, और मुकम्मल वजाहत और ऐसी वजाहत जो कि मुस्तनद तरीन थी। लेकिन अफसोस के लोगों ने उसको लेने से इनकार कर दिया, और आज तक एक कुरान के होने के बावजूद जो कि एक बहुत बड़ा मौजज़ा है, बगैर तहरीफ के कुरान हमारे पास मौजूद है, और ये बात भी किसी मौजज़े से कम नहीं कि एक किताब जिसमें कोई तहरीफ नहीं, कोई तरफ़ा नहीं, उसको पढ़ने वाले समझने वाले 73 फ़िरकों में बटे। तो जिस तरह लोगों ने उस तफसीर का इनकार किया, लोग जफर और जामिया का भी इनकार कर देते,
चुनाचा इस किताब को और वैसे भी इस किताब का इल्म इतना वसी और अमीर था कि इसकी शिद्दत एक आम आदमी के बार के इस्तेदाद के मुताबिक नहीं थी, मुतहम्मिल नहीं हो सकता एक आम शख्स इन दो किताबों का मुताला और इसका इल्म हासिल कर सके। इसके अलावा हमारे साथ सातवें इमाम को जब हारून ने बुलाया और उनको अंदाज़ा हो गया कि अब मैं कैदखाने में डाला जाने वाला हूँ और अब मेरी वापसी मुमकिन नहीं, तो आपने 17 अफराद को जमा किया और एक वसीयतनामा लिखवाया और उस वसीयतनामे पे 60 अफराद की गवाही ली, कहाँ? कब्रे रसूल के ऊपर। ये एक अनोखी गवाही थी, एक अनोखा तरीक़ा इस्तदलाल था, एक अजीब ऐलान था जो इससे पहले और उसके बाद किसी इमाम ने नहीं किया। और ये कहाँ इमाम ने कि देखो मैं अपने बाप अपने बेटे इमाम अली रजा यानी अली को इमाम बनाने जा रहा हूँ अभी इसी वक्त, क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि आज के बाद मुझे तुम लोगों से मुलाकात करनी पड़े या नहीं, और मुझे नहीं मालूम या मुझे मालूम है कि जब मेरा वक्त शहादत आएगा तो मेरा बेटा मेरे पास मौजूद है। चुनाचा 14 साल पहले ही इमाम ने अपनी इमामत की मुंतकली से मुतालिक वसीयतनामा और गवाही कब्र रसूल पर लिखवा लिया और लोगों से गवाही दे दी। हमारी गुफ्तगू का तीसरा मरहला बादशाहाने वक्त इमाम के जमाने में, एक दूध पर दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद अच्छा आप लोगों के जहन में ये ख्याल आता है कि हम तो इमाम की सीरत का मुताला कर रहे हैं, इमाम की हयात तैयबा पर रोशनी डाल रहे हैं, ये बादशाह ने वक्त कहाँ से टपक पड़े, क्या जरूरत है इनको बीच में लाने की, इन्होंने क्या कारहाए अंजाम दिए हैं सिवाय इसके कि अहले बैत की जिंदगी में तशद्दुद, ज़हनी तौर पर तकलीफ, सदमा और उनकी राह में रुकावटें, इनका फकत और फकत मनफी किरदार रहा है बादशाह ने वक्त, चाहे वो बनू मैया से ताल्लुक रखते हों चाहे वो बनू अब्बास से ताल्लुक रखते हों, हर बादशाह ने इमाम की जिंदगी में मुश्किलात पैदा की है। क्यों? कि खिलाफत इमाम ही का हक था, उनको सबसे ज्यादा खतरा जमाने के इमाम ही से हुआ करता था, हालांकि मौला अली या इमाम हुसैन के अलावा कोई इमाम ऐसा नहीं मिलेगा जो तलवार लेके उनके सामने मैदान जंग में जम के खड़ा हो जाए। इन दो के अलावा तमाम आइम्मा ने मसालिहाती और मसलियात खुदावंदी वो मद्देनजर रखते हुए अपने किरदार को निभाया और दीन तशय्यो को फरोग दिया। उसके लिए ये कहना पड़ेगा हमको कि देखिए कि जब भी हक का जिक्र आएगा बातिल का भी जिक्र आएगा, अगर कुरान में मोहम्मद का जिक्र है तो अबुल हक का भी जिक्र होगा, अगर कुरान में मूसा का जिक्र है तो फिर फिरौन का भी जिक्र होगा, अगर करबला में इमाम हुसैन उनके साथियों का तस्करा है तो फिर यजीद और उसके साथियों का भी तस्करा होगा। क्यों? कि जब हक की बात होगी तो बातिल की बात खुद ब खुद होगी, जब हक आशिकार होगा तो बातिल बेनकाब होगा। कहा जाता है बल्कि इमाम का कौल है जिसका मफहूम है कि अगर तुम हक को ना पहचान सको तो अपनी आंखों को बातिल के तीरों की तरफ मोड़ दो, जहां जहां बातिल के तीर गिरेंगे वहां वहां तुम्हें हक नजर आएगा। अहले बैत को नहीं पहचान सकते जो कि हक है कि नहीं पहचान सकते, नहीं जान सकते, उनकी मारिफत नामुमकिन है, तो कम से कम बातिल को पहचान लो, उनके दुश्मनों को पहचान लो, खुद ब खुद अहले बैत की मारिफत हो जाएगी। तो अगर इमाम की मारिफत हासिल करना है तो आप उनके जमाने के बादशाहों की मारिफत हासिल करिए। तो रफुल अशियाओ बेइज़दादहा, अशिया चीजों की मारिफत उनकी जिदों से करो, रोशनी समझ में नहीं आ रही अंधेरे को देख लो, बुलंदी समझ में नहीं आ रही पस्ती को देख लो, तरी समझ में नहीं आ रही खुश्की को देख लो, इल्म समझ में नहीं आ रहा जहल को देख लो,
नेकी समझ में नहीं आ रही गुनाह को देख लो, सर्दी समझ में नहीं आ रही तो गर्मी को समझ लो, जिद को समझ ले और उसको फिर उल्टा कर दे, आपको खुद बखुद अपनी मतलूबा चीज मिल जाएगी। बादल को समझ ले, हक खुद बखुद समझ में आएगा, हक समझ ले तो बादल खुद बखुद समझ में आ जाएगा। इमाम के जमाने में जरूरी है कि हम उन लोगों का भी तस्करा करें कि जो इमाम की राह में रुकावट बने, जिन्होंने इस्लाम की राह में रुकावटें खड़ी की और आपकी शहादत का भी सबब बने। आपकी वक्त विलादत जो हुकूमत दी उसका बादशाह मंसूर दबानकी था, उसके बाद 158 हिजरी में मेहदी अब्बासी। देखिए उस जमाने के बादशाहों ने भी ये खेल खेलने की कोशिश की, जब उनको पता चला कि इनके यहाँ ये रिवायत मौजूद है कि एक जमाना आएगा कि दुनिया जुल्म जोर से भर चुकी होगी तो हमारा चाहने वाला, हमारा मानने वाला और हमारे जद से, हमारी नस्ल से एक शख्स पैदा होगा जो 12वां इमाम होगा, इस दुनिया को अदल से इस तरह भर देगा ये जैसे जुल्म से भरी हुई थी। तो बादशाहों ने अपने शहजादों के नाम मेहदी के नाम पर रखना शुरू कर दिए और लोगों को ये कहना शुरू कर दिया ये वही तो मेहदी है जिसका तस्करा आयात और रिवायात में मिलता है। इसलिए जब ये लोग कहते हैं कि खिलाफत अली या दीगर आइम्मा का नाम, हमारे खलीफाओं का नाम कुरान में क्यों नहीं मौजूद, हमारे इमामों का नाम, तो ऐसा कौन सा मसला है, लोग अपने अपने इमामों के नाम अली, हसन, हुसैन, जैनुल आबदीन, बाकर, जाफर रखना शुरू कर देते हैं और ये कहते हैं ये वही इमाम है जिनकी बशारत जो है वो अहदीस में ली गई है। तो मेहदी अब्बासी 158 हिजरी, उसके बाद हादी, ये भी देखिए नाम ऐसे ही है, हिदायत देने वाला हालांकि मुकम्मल तौर पर मुनहरिफ। उसके बाद हारून 170 हिजरी में, अमीन 194 हिजरी में और मामून 198 हिजरी में। हारून 7वें इमाम के जमाने में था जिसने इमाम को 14 साल कैद रखा, इसकी दो औलादें थी अमीन और मामून। अरबी उन नस्ल अमीन था और मामून अजबी उन नस्ल था, यानी अरबी जौजा से, अरब खातून से अमीन पैदा हुआ और अजम की खातून से यानी गैर अरब से मामून पैदा हुआ। तो अवामुन्नास में एक फितरी रुझान था कि हारून के बाद अमीन को तख्त पे आना चाहिए क्योंकि अमीन अरब है, अरबी बोलने वाला है और अरब खातून से ताल्लुक रखता है, और मामून जो है वो गैर अरब है और वो भी कनीज से, तो लोगों में मामून की तरफ जो है वो रुझान नहीं था। लेकिन मसला ये था कि अमीन इंतहाई बदकमाश, बदमाश, ओबाश शख्स का इंसान अय्याश, कि अगर इसके हाथ में सल्तनत आती तो बहुत अरसे तक ना रह पाती, और मामून इंतहाई चालाक, होशियार और इल्म दोस्त, लेकिन इस चालाकी होशियारी को उसने किसी और तरीके से इस्तेमाल किया। चुनांचा हारून ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह मामून को उमूर सल्तनत सुपुर्द कर दे, लेकिन लोगों की मुखालफत के पेश नजर उसने आखिर में यही किया कि अपनी सल्तनत को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। अमीन को अरबी इलाके की सल्तनत सौंप दी, यानी हिजाज, यमन और शाम, और मामून को गैर अरब इलाकों की सल्तनत सौंप दी, यानी ईरान, खुरासान, तुर्कमानिस्तान। और कहते हैं कि जब ये सल्तनत दो हिस्सों में तकसीम हुई तो दोनों बेटों ने बाप को निकाल बाहर किया कि यू आर मिसफिट इन अवर किंगडम, के तुम्हारे लिए तो कोई जगह नहीं, तुमने तो कोई घर भी नहीं छोड़ा, साफ कह दिया आधी तुम्हारी आधी मेरी, तो बस ठीक है आधी आधी हम दोनों बेटों की, तुम्हारे लिए तो कोई और जगह होनी चाहिए, जाओ कोई और मुल्क फतह करो। तो आखिरी अय्याम कहते हैं हारून रशीद के बड़े ही कसमा कुर्सी में गुजरे और उसके बाद अमीन और हारून में सरपटवल शुरू हो गई। बड़ी मुश्किल से अमीन ने चंद साल, कहते हैं 3 या 4 साल मुकम्मल किए, और उसके बाद मामून ने अमीन पर गलबा हासिल कर लिया और उसको कत्ल कर दिया। इसके बाद 20 साल तक हुकूमत की बतौर खलीफा। मौलाना दिशा ने दर्जबादी बड़ा अच्छा जुमला इस मौके पर कहते हैं कि हसन व हुसैन भी तो थे, वो भी तो जन्नत के मुश्तरका सरदार हैं और ये दो बेटे थे, तो रसूल की जुल्फ को पकड़ने वाले और जमामे कार को पकड़ने वालों के दरमियान बहुत फर्क हुआ करता है।
اللهم صل على محمد. ये मामून अमीन का मुख्तसर सा खाका था और यही वो दौर था जो बनु उमैया बनु अब्बास के दरमियान चपखलिश का एक जिसे कहते हैं कि शम्मा या एक मिसाल एक झलकी हमें पेश करता है, जिस तरह बनु उमैया बनु अब्बास की लड़ाई के दरमियान इमाम को मौका मिल गया पांचवें छठे इमाम को अपनी तरवीज और तबलीग का और तशय्यों पे जुल्म कम हो गया। इस तरह मामून और अमीन के दरमियान जब जंग छिड़ी तो मामून घबरा गया, परेशान हो गया और उसने इस घबराहट में वली उहदी का उहदा जो है वो इमाम अली रज़ा के सुपुर्द कर दिया ताकि लोगों की मुखालिफत में कुछ कमी आ सके। ये अजीब बात है कि इमाम के दौर में बड़े सियासी नशेब फरेज आई। हमारे हर इमाम को कमोबेश अक्सर इमामों को कमोबेश अपने से पिछले इमाम की बनिस्बत बिल्कुल मुतजाद हालात का सामना करना पड़ा। देखिए एक बादशाह है, उसका बेटा उसके बाद यानी उसका शहजादा बादशाह बन जाता है, वही सल्तनत वही दरबार वही वज़रा वही शूरा वही दारुल खिलाफा वही अवामुन नास वही हिकमत अमली वही दुश्मन वही दोस्त, कोई तब्दीली नहीं आती, रत्ती बराबर। बड़ा आसान होता है शहजादे के लिए अपने बाप यानी बादशाह के तौर तरीकों को जारी रखना, कोई भी तब्दीली नहीं करनी आपको, एज इट इज आगे बढ़ाना है। जिस तरह हमारे यहाँ सियासी तंजीमें होती हैं, बाप उसके बाद बेटा फिर उसके बाद उसका बेटा, इमाम के साथ ऐसा नहीं हुआ करता था। एक तो ये कि हुकूमतों के ज़ेर एताब हदफ बने हुए हैं ज़्यादती ज़ुल्म तशद्दुद का, और दूसरी तरफ मुतज़ाद हालात तकरीबन हर इमाम को अपने से पहले इमाम के मुकाबले में। चुनाचा सूरत हाल इतनी गंभीर इतनी परेशान गुर इतनी मुशवश हुआ करती थी कि लोग समझ नहीं पाते थे कि इमाम क्या कर रहे हैं, इमाम ये क्यों कर रहे हैं, और इसी शको शुबे में लोग इमाम का साथ देने से इनकार कर दिया करते थे। और आज भी लोगों का यही हाल है कि घबराहट में परेशानी में जब वो मुज्तहिदीन के फतवे देखते हैं मुख्तलिफ हालात में जो बदल जाते हैं हालात के पेश नज़र नहीं समझ पाते और बगावत को उतर आते हैं इनकार कर देते हैं तकलीद के अलावा अपनी गर्दन से उठा के फेंक देते हैं। मसलन इमाम अली ने तलवार निकाली जंग जमल जंग सिफीन जंग नहरवान आपके सामने 4.5 साल का अरसा तकरीबन मैदान जंग में गुजरा। उसके बाद इमाम हसन को कंटिन्यू करना चाहिए थी ये जंग अजीमत का रास्ता, इमाम ने आते ही फौरन सुलह कर ली और आज तक खुद गैर तो छोड़िए खुद अपने वाले सुलह इमाम पर बाज़ाफ़त एतराज़ कर बैठते हैं कि इमाम ने सुलह क्यों की, क्या जरूरत थी, उनके जद ने तो नहीं की थी। फिर हम देखते हैं इमाम हुसैन तलवार लेके अजीमत का रास्ता इख्तियार करते हुए कर्बला में आ जाते हैं, खूब वाहवा होती है, लोग बड़े खुश होते हैं, गिरिया होता है और खुश होते हैं हमारे इमाम ने सरदार नदार दस्ते यजीद के सर दे दिया लेकिन अपना हाथ बैत के लिए नहीं दिया। लेकिन उसके बाद जो इमाम हमारे चौथे इमाम आते हैं उनसे तवक्को दी जाती है कि अब ये बदला लेंगे, और इनसे ज्यादा बदला लेने का सजावार कौन हो सकता है कि जिसने अपनी आंखों से करबला के मैदान में 72 टुकड़ों को कटते हुए जमीन पर तड़पते हुए जान देते हुए देखा, जिसने अपनी खवातीन को बेमकनाऊ चादर शाम के बाजारों में कूफा की गलियों में जलील होते हुए देखा, इनसे ज्यादा सजावार कौन हो सकता है बदला लेने का। लेकिन हम देखते हैं उनकी सारी बकिया जिंदगी 35 साल दुआ अज़कार इस्तग़फ़ार और इबादत में गुजर जाती है। इतराज उठता है कि भाई करबला का बदला क्यों नहीं लिया इन्होंने। उसके बाद हम देखते हैं पांचवें और छठे इमाम तकरीबन दोनों को एक ही माहौल मिलता है, बनु उमैया बनु अब्बास की जंग और एक फ्री हैंड, बल्कि दोनों बनु उमैया बनु अब्बास बारी बारी आते हैं इमामों के पास कि आप हमारा साथ दीजिए हम आपको खलीफा बनाएंगे। इमाम ने किसी की बात पर ध्यान नहीं दिया, चाहते तो बहुत सुनहरी मौका था जिससे वो फायदा उठा सकते थे। इमाम ने दावत तबलीग और तदरीस पे तवज्जो दी। उसके बाद सातवें इमाम को ऐसे ही माहौल मिलना चाहिए था लेकिन बनु अब्बास के आते ही उनके तेवर बदल गए। कहा था कि हम अहले बैत का बदला लेंगे लेकिन खुद अहले बैत को हदफ बनाना उन्होंने शुरू कर दिया, क्योंकि वही जहनी
जिसे कहते हैं कि परेशानी बनू मैया वाली कि हमने ये खिलाफत अहले बैत से छीनी है, चुनाचा वो इसके ज़्यादा हकदार हैं, हमें चाहिए कि उनको हम इतना परेशान करें कि वो खिलाफत को भूल जाए, अपनी जान बचाने की फिक्र में रहे। जैसे मिसाल बड़ी अजीब सी है लेकिन बिल्कुल सही आती है हमारे हालात पर कि पाकिस्तान वालों को बिजली पानी महंगाई कत्लो गारत में इतना मसरूफ रखो कि ये तरक्की की सोच ही ना सके, मुसलमानों में इतना तफरका डाल दो कि ये इत्तेहाद और गलबे की ना सोच सके। तो सातवें इमाम को फिर दोबारा वही सूरत हाल का सामना, कोई फ्री हैंड नहीं, बल्कि 14 साल कैद, ऐसे कैद आने में जहां पर इमाम ना सीधे खड़े हो सकते थे ना बैठ सकते थे। उसके बाद आठवें इमाम को भी कैद में डालना चाहिए था, 14 साल नहीं तो 10 साल 15 साल, लेकिन हम देखते हैं कि इमाम को एकदम से वली अहदी का, वली अहदी का जो है वो अहदा दे दिया गया, वली अहद बना दिया गया, इतनी इज्जत के अपनी बेटी की शादी जो है वो मामून ने कर दी और वली अहद बना दिया और इतना बड़ा मुकाम दिया कि जिसे कहते हैं पूरी दुनिया में कम अज कम इस्लामी ममलिकत में डंका बज गया। आठवें इमाम के बाद फिर दोबारा वही जवाल वाली कैफियत, तजलील वाली कैफियत, इमाम तकी को बुलाया गया, तलब किया गया, कैदोबंद में रखा गया, उसके बाद इमाम के साथ तकरीबन कमोवेश वही सूरत हाल। अब मौजूदा इमाम जब आएंगे तो बिल्कुल ही अक्सर जो है वो मंजरनामा तब्दील हो चुका होगा। आपने देखा कि हर इमाम तकरीबन जब आता है तो दूसरे इमाम से मुख्तलिफ हालात उसके पेश नजर होते हैं, अगर कोई फैसला करता है तो लोग उस पर इतराज शुरू कर देते हैं कि भाई आपसे पिछले इमाम ने ये किया, आप ये कर रहे हैं। तो जब ही कहा गया है कि देखो इमाम की सुन्नत पे अमल करो, अगर इमाम बज़ाहिर इस्लाम की मुखालिफत में भी मशवरा दे रहे हैं, हुक्म दे रहे हैं, तो यकीनन उसमें कोई मसलहत होगी, जिस तरह खुदा जब हुक्म देता है तो उसमें मसलहत हुआ करती है। चुनाचा इमाम को बहुत ही अजीब व गरीब हालात का सामना करना पड़ा और इन हालात में इमाम ने वली अहदी का जो है वो ओहदा कबूल किया। इस सियासी नशीब फरेज में फराज में दो हमारे मुख्तलिफ आइमा को सहने पड़े कि कभी अजीमत कभी मसालिहत कभी दुश्मनी कभी दोस्त, तो इमाम को भी इन सूरत हाल से गुजरना पड़ा और इमाम के लिए अब यह मौका था कि वो क्या करें, अजीमत का रास्ता इख्तियार करें यानी दुश्मन से तलवार से जिहाद करें या फिर मसालिहत का रवैया इख्तियार करें यानी दुश्मन के साथ मसलहतन वक्ती तौर पर उसकी बात को मान कर लोगों में अपनी बात को मुस्तहकम करें। इसका तस्किरा इंशाल्लाह मजीद तफसील से इमाम की वली अहदी से मुतालिक है, इमाम ने वली अहदी का ओहदा क्यों कबूल किया और इस ओहदे को कबूल करने से इमाम को फ़ायदा क्या हुआ, तफसीली गुफ्तगू इंशाल्लाह किसी और दर्स में आपके सामने पेश की जाएगी। हमारी गुफ्तगू का चौथा मरहला, लेकिन इस चौथे मरहले यानी अखलाकी पहलू को शुरू करने से पहले एक वक्फा और उसके बाद इंशाल्लाह हमारी गुफ्तगू दोबारा जारी होगी। एक दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गुफ्तगू का सिलसिला हम वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से हमने छोड़ा था। तीन मराहिल हम तय कर चुके हैं, चौथे मरहले की तरफ अब पेशरफ्त है यानी इखलाकी पहलू। इमाम की सीरत तैयबा का इखलाकी पहलू, और आपको मालूम है कि यही पहलू हमारे लिए अहम तरीन है। क्यों? क्योंकि ये वो पहलू है कि जिससे हमें अपनी अमली जिंदगी के लिए बेशबहा मोती मुंतखब कर रहे हैं और ये देखना है कि हम अपनी अमली जिंदगी में इमाम की जिंदगी से क्या सबक हासिल कर सकते हैं। और यकीन कीजिए इमाम की शख्सियत इतनी हश्त पहलू है कि बसा औकात वो बहुत ही अजीम बहुत ही बड़ी शख्सियत नजर आते हैं और बसा औकात नाऊज़ु बिल्लाह ज़ाहिरी तौर पर बहुत ही आम सी शख्सियत कि इंसान धोखा खा जाए कि ये इमाम है या एक आम से आदमी। अभी इसका तस्करा आगे आएगा। और अल्लामा शहीद मुतहरी ने अपनी किताब इंसान कामिल में इस बात का एतराफ़ किया है और बड़ा अच्छा इंकशाफ किया है कि कामिल मोमिन इंसान कामिल वो होता है जो इज़्ज़त का मजमूआ होता है, ज़िदों का मजमूआ होता है, कि कभी तलवार लेके मैदान जंग में दुश्मनों को तह तह करता हुआ नजर आता है और कभी वही उंगलियां जो जुल्फ़िकार चलाती हैं वही उंगलियां घर में दाल चुनती हुई नजर आती हैं। सुभान अल्लाह, अल्लाह सल्लल्लाहु
देखा आपने, इज्दाद का मजमू है, जिदों का मजमू है कि नजर नहीं आता। कहीं दुश्मनों के साथ इस तरह का रवैया कि लोग दुश्मन को दोस्त समझने लगे, और दोस्तों के साथ इस तरह का रवैया कि दुश्मन समझने लगे। अदल की बात आए, खुदा के सामने जवाबदेही की बात आए, तो एक शख्स अपने भाई को कर्ज लेने के लिए आने वाला भाई जब हाथ फैलाए तो उसके हाथ में गरम सलाख रख दे कि मैं कयामत में खुदा को क्या मुफ करूंगा। और वही शख्स जब मैदान जंग में अपने दुश्मन से लड़े और दुश्मन की तलवार गिर जाए तो उस तलवार को उठा के हाथ में दे दे कि अदल का तकाजा ये है कि दुश्मन जब आपस में नबर्द आजमा हो तो दोनों एक ही सतह पर हों, तो मेरे हाथ में भी तलवार, तुम्हारे हाथ में भी तलवार। माफ करने पर आए तो अपने दुश्मनों को इस तरह माफ कर दे कि हम हैरान रह जाएं, अहले बैत के मानने वाले चाहने वाले, कि मरवान बिन हकम के जिसने करबला की बुनियाद रखी, वाकई हर्रा में जब इमाम चौथे इमाम के पास आया तो इमाम ने उसको वल्ला अनाज और साया फराहम किया, घर फराहम किया। तो ये अहले बैत के जो है मुख्तलिफ हश्त पहलू और मुख्तलिफ रंग हैं उनकी ज़िंदगी के, इंसान की अक्ल हैरान रह जाए के इखलाक के कितने अजीम मरतबे पे फाइज थे। देखिए बहुत छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इन बातों को समझना, इनकी गहराई में जाना और नतीजा अखज करना, ये है कमाल। और हम ये समझते हैं कि इमाम की हर अदा में कोई ज़बरदस्त तदबीर और पहलू होता है। देखिए अगर हम आपसे कहें कि फला आदमी, फला इंसान, फला बुजुर्ग बड़े अच्छे हैं और आप उनसे मिलने के लिए जाएं, तो क्या चीज़ सबसे पहले आपको नजर आएगी, आपकी निगाहें किस पे पड़ेंगी? लिबास। उसके बाद नशिस्त बरखास्त, किस तरह बैठा है, किस तरह खड़ा है, किस अंदाज से वो गुफ्तगू कर रहा है, अंदाज़े कलाम और उसकी खुशगवारी। लिबास में कहा जाता है कि इमाम सादा लिबास पहना करते थे, और कभी बेहतरीन लिबास पहनना पड़ जाए तो सादा लिबास नहीं उतारते थे, उसी सादा लिबास के ऊपर बेहतरीन लिबास पहन लिया करते थे। क्यों? कि लोगों को दिखाने के लिए, लोगों में खप जाने के लिए, लोगों से घुल मिल जाने के लिए, अपने आप को मुमय्यज ना करने के लिए, लोगों जैसा नजर आने के लिए, लोगों का जैसा लिबास पहन लिया। इसीलिए इस्लाम फैशन के खिलाफ नहीं है, आप जिस तरह का फैशन चाहें करें, जिस तरह का लोग लिबास पहनते हैं आप भी पहने, बशर्त ये कि महरम और ना महरम का जो है वो मसला है वो मद्देनजर रहे। इसी तरह जिंदगी के और शोबजात में जिस तरह लोग रह रहे हैं आप भी रह सकते हैं, बशर्त ये कि वो चीज़ें अल्लाह की और आपकी राह में रुकावट ना बने, अल्लाह और आपके दरमियान रुकावट ना बने। तो इमाम इसलिए पहना करते थे आम सा लिबास, खास लिबास इसलिए पहन लिया कि लोग पहन रहे और लोगों के दरमियान मेरी तौहीन इहानत ना हो, ये ज़रूरी है। आप कितने ही मुत्तकी परहेजगार क्यों ना हो, इसका जो है मतलब ये नहीं कि आप फटे पुराने मैले कुचैले और पेबंद लगे हुए कपड़े पहनकर लोगों के सामने आ जाएं। मआशरे के मुताबिक या मौजूदा इस्तेलाह में फैशन के मुताबिक कपड़े पहनना और अपनी शान को मद्देनजर रखते हुए कपड़े पहनना, इस्लाम इस बात को पसंद करता है कि आप अपने स्टेटस के एतबार से कपड़े पहने। कोई हो सकता है कि 5,000 का जोड़ा आपके लिए नॉर्मल हो और एक आदमी के लिए एक्सपेंसिव हो, तो वो आप पे एतराज नहीं कर सकता कि भाई आपने इसराफ किया है और आपको मुझ जैसा 500 रुपए वाला जोड़ा पहनना चाहिए। आपकी औकात 5,000 वाली है, उसकी औकात 500 वाली है, यह एंड मुमकिन है। माशरे में मुख्तलिफ किस्म के स्टेटस के लोग नजर आएंगे, इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी हसद में मुबतला हो जाए। अगर आप बर्दाश्त कर सकते हैं, आपकी जेब इजाजत देती है, ठीक है आप ऐसे कपड़े पहने, नहीं इजाजत दे सकती और ऐसा कपड़ा पहन के आ जाएं कि लोग समझें कि शायद आपने घर की कोई चीज बेची है और फिर ये जोड़ा खरीदा है, तो बड़ा जिसे कहते हैं कि अजीब सा लगेगा।
अंदर आम लिबास क्यों पहनते थे? ताकि अपने नफ्स को जलील कर सके। इसी तरह का मामला सुफयान सूरी और हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के दरमियान पेश आया कि जब उसने इमाम के लिबास पर तनकीद की, इमाम एक अच्छा खुशनुमा लिबास पहने हुए थे, हमने आपको बताया कि पांचवें छठे सातवें आठवें इमाम के दरमियान जो है के दौरान जो इस्लामी हुकूमत थी और जो मुसलमान थे वो बहुत खुशहाल थे, मतलब बगदाद ऐसा था जैसे इस वक्त का लंदन, इस वक्त का न्यूयॉर्क, ईरान, इराक और हिजाज ऐसे थे जैसे इस वक्त यूके, यूएसए और कैनेडा। इस तरह आज लोग तड़पते हैं ना इमिग्रेशन के लिए अमेरिका कैनेडा की और यूके की, इस तरह उस जमाने में लोग तड़पते थे इन ममालिक में आने के लिए। और जिस तरह आज हम मुंह टेढ़ा करके इंग्लिश बोलते हैं और अमेरिकन एक्सेंट में बहुत तकब्बुर और फख्र महसूस करते, उस जमाने में अरबी बोल के लोग फख्र महसूस किया करते थे, अरबी लिबास पहन के फख्र महसूस किया करते थे। वो अलग बात है कि हमें जो है वो पुरानी तारीख याद नहीं रहती, ये ऐसे ही है। और जब इंशाल्लाह इमाम आएंगे फिर आप देखिएगा बगदाद जब दारुल खिलाफा बनेगा तो लोग उसी तरह ग्रीन कार्ड के लिए तड़पेंगे। तो अच्छा है बगदाद के बहुत सारे वीजे लगा ले और काजमैन चले जाएं ताकि इमाम को कह सके देखिए हम यहाँ बहुत मर्तबा आ चुके हैं, यहाँ की नेशनलिटी आप दे दें। एक दूध पढ़ते मोहम्मद अली अपने नफ्स को जलील करने के लिए इमाम पहना करते थे। तो सुफयान सूरी ने कहा कि ये अहले बैत कहाँ और दुनिया की जाहो जलाल शान और शौकत कहाँ? इमाम ने फरमाया कि मैंने ये लिबास इसलिए पहना है कि आम लोगों जैसा नजर आऊं और अंदर का लिबास इसलिए पहना है कि अपने नफ्स को जलील करूं। फिर इमाम ने उसके लिबास को जो उसने एक आम लिबास पहना हुआ था उसको पकड़ा और उसको उसके अंदर का लिबास दिखाया कि जिसमें वो एक बेहतरीन लिबास पहना हुआ था अंदर, तो उसको बताया कि तूने लोगों पर अपने जुहद का रोब डालने के लिए एक आम सा लिबास पहना हुआ है बाहर और अपने नफ्स को खुश करने के लिए अंदर बेहतरीन लिबास पहना हुआ है। तो देखिए कितना बड़ा फर्क है इमाम की सीरत में और दीगर किस्म के लोगों में जो बज़ाहिर अपने आप को जाहिद और तारिक दुनिया बनाने पर दिखाने पर तुले हुए। तो अब आपसे इससे नतीजा खस कीजिए, हमारे यहाँ के लोग जब लिवाइस की जीन्स और गूसी की टी शर्ट और कैट का कैप, एडिडास के शूज और कैल्विन क्लीन का पर्स पहन के जब निकलते हैं तो आप देखिए उनकी चाल ढाल रंग इतवार में फर्क आ जाता है। क्वार्ट्ज की आप घड़ी पहन लें, बार बार जो है आप घड़ी को देख रहे हैं टाइम क्या हुआ है, लोगों से पूछ रहे हैं। मोबाइल आप ले लें, ना चाहते हुए भी बार बार निकालेंगे, कुछ नहीं तो भाई लाइट का मैं जरा टॉर्च लगा के देख लूँ, अलार्म लगा लेंगे बेवक्त का, उसी वक्त बजेगा जब आप लोगों के दरमियान बैठे हुए और सॉरी मैंने जो फजर का अलार्म लगाया था 4:30 का AM की जगह PM लग गया, नमाज शब भी बता दिया आपने कि देखिए मैं नमाज शब और फजर का पाबंद हूँ और मोबाइल भी इस बहाने दिखा दिया। तो बस आदमी तड़प रहा होता है, गाड़ी ले लें तो बार बार रिश्तेदारों को फ़ोन कर रहे हैं कि हमने जो है वो घूमने जाना था, आपके आना था, आइए ज़रा या आप आ जाए या हम आ जाएं, किसी तरह जिसे कहते हैं चाबी लहराते हुए जा रहे हैं कि भाई कौन सी मॉडल की गाड़ी है। तो हम तड़प रहे होते हैं अपने लिबास को दिखाने के, देखिए बुरा मानने वाली बात नहीं है, ख्वातीन का मजमा है, लेकिन इमाम की रिवायत है इसलिए मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, इमाम की रिवायत है अपनी ख्वातीन को कम लिबास सिलवा कर बाहर निकलने से रोको, औरत जब अच्छा लिबास पहनेगी तो उसको दिखाने के लिए बाहर निकलेगी। एक अच्छा सा रंग बिरंगा स्कार्फ भी आदमी खरीद लेना, यानी आदमी का मतलब है औरत, तो उसको दिखाने के लिए वो तड़प रही होती है कि सैटरडे कब आए या जुम्मा कब आए या हम ससुराल कब जाएं या हम किसी, मैं आपकी बात नहीं कर रहा कतई तौर पे, आप लोग गलत ना लें, मैं औरों की बात कर रहा हूँ। तो ये हकीकत है कि इंसान जब कोई चीज़ खरीदता है तो वो तड़प रहा होता है। देखिए अल्लाह ताला ने हदीस कुदसी है कि ए इंसान, सुनिए ए इंसान, मैंने कायनात तेरे लिए तख्लीक की और तुझे अपने लिए तख्लीक किया, ए इंसान मैंने तुझे इसलिए तख्लीक किया कि मैं पहचाना जाऊं, और हम क्या कर रहे हैं, मैं पहचानी जाऊं, मैं देखी जाऊं, मेरी तारीफ की जाए। ये मर्द और औरत दोनों ही किसी ना किसी एतबार से, मर्द को हम कह सकते हैं स्टेटस वाइज, जॉब वाइज, कैरियर वाइज अपने आप को प्रोजेक्ट करने में मसरूफ है, जो इस वक्त स्टेटस है हमारे फेसबुक का स्टेटस है, जो हमारे व्हाट्सएप का स्टेटस है, जो बदस्तूर तब्दील हो रहा होता है,
वो क्या है, अपनी शख्सियत की प्रोजेक्शन। तो अल्लाह चाहता है कि मेरी पहचान करवाए बंदा, और बंदा क्या चाहता है, अल्लाह को वसीला बनाता है और अपनी पहचान करवाता है। तो इमाम अपने नफ्स को जलील करने के लिए आम लिबास पहना करते थे, और लोगों को दिखाने के लिए, दिखाने का मतलब है लोगों में खपने के लिए। अब देखिए शादी ब्याह की तकरीब है और आप एक आम सा लिबास पहन के चले गए अपने आप को जाहिद और जैसे कहते हैं आबिद साबित करने के लिए। देखिए बेहतरीन जोहद जोहद को छुपाना है, बेहतरीन जोहद जोहद को छुपाना है, यानी आपको दुनिया से मोहब्बत नहीं करनी और इस नफरत को छुपाना भी है। ये नहीं कहना कि मुझे खाने से कोई रगबत नहीं, मुझे अच्छे लिबास से कोई रगबत नहीं, अच्छी सवारी नहीं चाहिए, अच्छा नहीं, सब कुछ चाहिए, लेकिन ये चीजें अल्लाह की मोहब्बत में रुकावट ना बने। नशिस्त आप देख लीजिए, हम क्लास में सबसे पहले इसलिए आते हैं कि दीवार से टेक लगाने की जगह मिले। मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं औरों की बात कर रहा हूं। हम दीवार से टेक लगाने के लिए आते हैं, ऐसी जगह बैठते हैं जहां पांव फैला के बैठने का माहौल जाए। इमाम के बारे में है कि अगर वो लोगों में बैठे होते तो कभी दीवार से टेक ना लगाते। अब आप अंदाजा लगा, इमाम लीडर है, रहनुमा है, रहबर है, कायनात का इमाम है वो, और उसको ये रवा नहीं कि अगर मैं किसी के साथ बैठूं तो टेक लगाऊं कि लोग समझें कि मैं उनसे बरतर हूं। इमाम नहीं चाहते कि लोगों के दरमियान में साबित करूं। जो हम कहते हैं ना बॉडी लैंग्वेज, बाकायदा इस पर किताबें लिखी जा रही हैं, आप पढ़ें वेबसाइट पर जाके बॉडी लैंग्वेज क्या कुछ कह रही होती है। NLP न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग बाकायदा एक साइंस है, उसमें कहा जाता है अगर आपको कन्विंस करना है अपने सामने वाले को, कम अज कम इतना करें आप कि जिस तरह वो बैठा है, जिस अंदाज से वो जो है आपको सुन रहा है, आप उस अंदाज से उसको सुने, उस तरह बैठे, वो बड़ा सिमट के और अदब से बैठा हुआ है, आप जो है अकड़ के और टेक लगा के बैठे हुए, तो इसका मतलब है आप एक तकब्बुर और नखूबत का मुजाहरा कर रहे हैं। ये बच्चों के साथ भी होना चाहिए। बच्चा जो है तो अपनी जबान में जो है अपनी गली के क्रिकेट के किस्से सुना रहा है, आप जो है वो अकड़ के बैठे हुए, अच्छा बेटा जल्दी जाके मुहद्दों के आ जाओ, तुम्हारा खाने का टाइम हो गया है। तो आप उसी तरह बच्चे को फेशियल एक्सप्रेशन दे कि अम्मी मैंने जो है लास्ट बॉल पे छक्का मार के अपनी बेटे अपनी टीम को जिता दिया, अच्छा कैसे मारा था दिखाओ। कितनी माएँ जो ऐसे कहती होंगी, हमें बस ये फिक्र होती कि बेटा जो है बस हमारी सारी सारी बातें मान ले, अपनी बातें ना करे। बॉडी लैंग्वेज बाकायदा टीच की जा रही है, बताया जा रहा है लोगों को कि जिस तरह आपके सामने वाला बैठा है, खड़ा है, आप भी उसी तरह बैठे और उसी तरह उसको सुने। इमाम महफिल में होते तो टेक लगा के ना बैठते, सुन के हैरत होगी आपको, बल्कि आप देख लें, आप देखते होंगे ARY, जियो, समा, दुनिया तमाम चैनल्स पर, टीवी एंकर्स को देख लें आप किस तरह वो बैठते, कभी टेक लगा के नहीं बैठते, इरेक्ट पोस्चर में होते हैं उनकी कमर, इरेक्ट पोस्चर, बिल्कुल सीधी कमर होती है। अगर वो टेक लगा के बैठ जाए तो उनकी कमर में क्या कहते हैं उसको, कुंभ आ जाए, कॉनकेव हो जाए। हमेशा उनको हिदायत की जाती है कि आपको इरेक्ट बैठना है, बिल्कुल सीधा बैठना है, आपको जो है वो टेक नहीं लगानी है। इतने पुराने जमाने की बात कि इमाम कह रहे हैं इमाम जो है टेक नहीं लगाते थे, आज टीवी एंकर्स को बाकायदा टीच किया जाता है कि बॉडी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए, जब आप किसी के सामने बात करें, बैठें, खबरें पढ़ें तो आप टेक लगा के ना बैठें। इमाम किसी के सामने पैर फैला के नहीं बैठते थे। आजकल हमारे बच्चे देखिए टांग पे टांग रखे मेज पर चिप्स खा रहे होते हैं, कोल्ड ड्रिंक पी रहे होते हैं, अम्मी आ जाए, अब्बू आ जाए, जलजला आ जाए, तूफान आ जाए, मलकुल मौत हो जाए, किसी से नहीं डरेंगे, हटे सामने से, हट जाए, कार्टून आ रहा है मेरी पसंद का, हट जाए, छक्का लगने वाला, उसी बॉल पे आउट हो गया, अम्मी आपकी वजह से आउट हो गया, आप सामने आ गई। तो ये हम जो कर रहे हैं वो हमारे बच्चे भी कर रहे हैं। तो आपका जो अंदाज, देखिए हमारे जमाने में ये होता था, अगर हमारे अब्बू कमरे में आ जाते थे तो तमाम एक्टिविटीज पे हड़ताल, बिल्कुल खत्म सब कुछ, अटेंशन, आप खड़े हो जाए बिल्कुल, और फिर वो आके ऑर्डर देंगे, क्या कर रहे थे, ये कर रहे थे, अच्छा ठीक है ठीक है कंटिन्यू करो, क्या कर रहे थे, ये कर रहे थे, क्यों कर रहे थे, जाओ जाके पढ़ो, सारी एक्टिविटी खत्म। अब आप फैसला करें, अब आप आ गए, आपने बेगमान को देखा होगा ना कि जो कुछ भी कर रही होती है, 5:30 बजे शहर में कदम रखा, सारे शटर गिरे आते हैं, जैसे जैसे कहते हैं कि कोई हड़ताल वाला सीन हो, जी फरमाइए क्या चाहिए आपको, सबसे पहले नहीं कुछ नहीं चाहिए, आप जो मुझे चाय दे दें, उसके बाद फिर बाद में बात होगी। तो ये अंदाज होना चाहिए अपने बड़े से बात करने का, या आपका बड़ा जो दाखिल हो, अपने बच्चों को भी सिखाइए कि जब कोई बड़ा दाखिल हो कमरे में तो आपको किस तरह, अगर खड़े नहीं हो सकते कम अज कम सिमट के बैठ जाए,
बाकायदा हिदायत की गई है हदीसों में कि अगर आप किसी महफिल में बैठे हैं और कोई शख्स सामने आके आपके पास बैठे, चाहे जगह ही क्यों ना हो, आप इस तरह अपनी जगह से सिरक जाए कि उसको महसूस हो कि आप उसको जगह दे रहे हैं। और हमारे यहाँ क्या होता है, दरवाजा खुला, किसी को लगा, उसने मुंह बनाया, कहा जरा सा उधर हो जाएगा, आप चली जाए वहां पर, आप क्यों यहाँ खड़ी हुए, आप चली जाए वहां पर। तो ये देखिए, ये इखलाक है, ये आपकी सिटिंग। देखिए बाकायदा एक, मुझे अभी इस वक्त याद नहीं आ रहा, बाकायदा एक मेडिकल वो है, ब्रांच है ऑल्टरनेटिव मेडिसिन की, जिसमें जेस्चर्स पोस्चर्स के जरिए बताया जाता है बैठने का अंदाज, खड़े होने का अंदाज, सोने का अंदाज, और इससे बाकायदा इलाज किया जाता है आपकी बीमारी का। तो ये जो पोस्चर, ये जेस्चर, ये जो फेशियल एक्सप्रेशन, अभी इंशाल्लाह कभी आपकी जाकरी की क्लास हो तो हम आपको बताएंगे, ये तो बॉडी लैंग्वेज होती है, एक फेशियल एक्सप्रेशन होता है, एक आई मूवमेंट होती है, फिर उसके बाद आपकी जो है वो हाथों और पैरों की मूवमेंट होती है। ये जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो भी मैसेज दे रही होती है आपके सामने वाले को कि आप जो है उसे एग्री करते हैं नहीं करते हैं, आप उसकी हिमायत में हैं या मुखालफत में हैं, आप जो कह रहे हैं उसको वो बात पसंद आ रही है या नहीं आ रही है। तो बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ सिखाती है। हमारे अलीम दीन थे मुकद्दस अर्दबेली, 40 साल तक पैर फैला के नहीं सोए, लेट अलोन सिटिंग, बैठना तो दूर की बात है, हम एक घंटा दो घंटे पैर सिमट करके नहीं बैठ सकते, सिमट करके, चाहे अम्मी क्यों ना बैठी हो, सास बैठी हो तो कोई मसला नहीं, अम्मी भी बैठी हो तो हम पैर जो है वो समेट के नहीं बैठ सकते। 15 मिनट बाद, आधे घंटे बाद, 45 डिग्री इधर उधर कहीं होकर हम पैर अपने लंबे। मुकद्दस अर्दबेली ने 40 साल तक नींद इस हालत में की कि पैर सुकेड़ के बैठे, पांव फैला के नहीं, क्योंकि वो अपने आप को जमाने के इमाम के सामने हाजिर और नाजिर जानते थे। ये है अंदाज जिंदगी गुजारने का, हम जो है वो गुनाह कर रहे होते हैं और अपने सामने अपने इमाम को नहीं पाते और कहते हैं कि कोई हमें नहीं देगा। अंदाज़े कलाम, बड़े मजे से हम फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंटरनेट पे, चैटिंग वेबसाइट्स पे लिख देते हैं LOL LOL। क्या होता है LOL? नहीं पता आप लोगों को, बड़ी अच्छी बात है, लाफ आउट लाउडर। कोई भी बात लिखी हमने, मजा आया, जोक सुनाया, क्रैक किया आपने, कोई जोक आगे लिख दिया, LOL, लाफ आउट लाउडर, यानी हंसने की बात है, कहकहा लगाओ। मना किया गया है कहकहा लगाने को, आवाज के साथ हंसने को। रसूल अपने हुजरे से बाहर निकलते हैं मस्जिद नबवी में, कुछ लोगों को कहकहा हंसता बोलता हुआ देखते हैं, तो रसूल कहते हैं कि अगर वो तुम्हें बातें मालूम होती जो मुझे मालूम है तो तुम हंसते कम रोते ज्यादा। इस्लाम ने हौसला शिकनी की है हंसने वालों को, हाँ तबस्सुम के लिए हौसला अफजाई की है, बल्कि ये कहा गया है किसी मोमिन को देखकर किसी मोमिन का मुस्कुराना एक सदका है। खुद अस्हाबे रसूल इस बात के गवाह हैं कि हमने रसूल से ज्यादा किसी को मुस्कुराते हुए नहीं देखा, स्माइलिंग फेस जिसे कहते हैं। तो हंसने से बेहतर है कि इंसान मुस्कुराए, कहे से यानी आवाज के साथ हंसना जो है वो डिस्करेज किया गया है, और ये कहते हैं कि हिमाकत पैदा करता है, अकल कम करता है बहुत ज्यादा हंसी मजाक, जो कि इस वक्त हमारे माशरे में बहुत ज्यादा हो गया है। हत्ता कि हमारे खबरें जो है वो जो है जब पढ़ी जाती है तो वो उसमें भी एक तंज और मिजाह का पहलू आ गया। हमारे ज़माने में 9 बजे खबरनामा आता था, ज़ुबैरुद्दीन एक हुआ करते थे, उनको ज़िंदगी में किसी ने मुस्कुराते भी नहीं देखा। कभी कोई गलत खबर देनी हो, संजीदा खबर देनी हो मसलन माशाल्लाह की, तो वो आके खबर दिया करते थे, लोग कहते थे कि हाँ इनको देख के यकीन आ जाए कि बाकी माशाल्लाह लग गया या मुल्क के हालात खराब है, उनको कभी किसी ने हंसते भी नहीं देखा। और इम्पॉसिबल, नामुमकिन है कि 9 बजे के खबरनामे में कोई न्यूज़कास्टर हंस दे, इम्पॉसिबल। आज दे वो हंसे बोले बगैर, तंज किए बगैर लोग जो है वो अपनी जबान से खबर ही नहीं निकालते और लोगों को हजम भी नहीं होते। मिलनसारी, देखिए तवाज़ो इंकसारी के बारे में कहा जाता है कि हर चीज, हर नेमत, हर इबादत, हर खुसूसियत किरदार अल्लाह ताला देता है, तौफीक जिसे कहते हैं ना, अल्लाह में तौफीक दे इबादत की, अल्लाह में तौफीक दे खुश अखलाकी की। मिलनसारी, तवाज़ो इंकसारी एक ऐसा पहलू है, एक ऐसी खुसूसियत है जो इंसान को खुद पैदा करनी पड़ती है। इमाम उस जमाने में हम्माम जो थे वो बाहर हुआ करते थे, लोग नहाने के लिए बाहर हम्माम जाया करते थे। आजकल स्विमिंग पूल है, लोग नहाने के लिए स्विमिंग पूल जाते हैं,
स्विमिंग करने के लिए रोज़ हम लोग नहाने के लिए, घरों में हमाम खाने नहीं होते थे, तो गए इमाम, तो एक शख्स जो उनको पहचानता नहीं था कहा कि जरा मेरी पीठ खुजा देना, मेरी पीठ साफ कर देना, और इमाम बगैर किसी तरद्दुद के उसकी पीठ खुजाने लगे, उसकी पीठ साफ करने लगे, यानी मैल साफ करने लगे। खुदा ना किसी ने देखा तो उस शख्स को समझाया तुझे नहीं मालूम ये कौन है, अपने वक्त के इमाम और बड़े आराम से लोगों की खिदमत कर रहे हैं। और अगर हम रस्ते में चलें, अभी आप ही कॉरिडोर में कोई चॉकलेट का रैपर नजर आ जाए, कोई चिप्स का पैकेट कोई फेंक दे, पहले तो हाथ लगा के देखेंगे फूला हुआ है या पिछड़ा हुआ है, अगर फूला हुआ है भरा हुआ है तो खामोशी से रख लिया, अगर पिछड़ा हुआ है तो भाई ये देखेंगे लोग कैसे डाल देते हैं, भाई इधर आए फला फला को बुलाए ये उठाए यहाँ से, तो ये हमारी जिसे कहते हैं कि वो हालत हो गई है कि अपना रैपर तो हम खुद ही फेंकेंगे और दूसरों का भी जो है हम नहीं उठाएंगे, शान के खिलाफ समझते हैं। तो इमाम जो है वो आम काम करने में कोई जिसे कहते हैं कि आर या शर्मिंदगी महसूस नहीं किया करते थे। मस्जिद करीब हो तो हमें पता चलता है कि कम सोया करते थे, गुलामों के साथ खाना खाया करते थे, हर महीने 3 रोजे रखा करते थे, रख तो वो पूरी उम्र और पूरे महीने के रख सकते थे रोजे, लेकिन हमारी आसानी के लिए, ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि कम से कम महीने में 3 रोजे की आदत डालें, और 1 रोजे का मतलब 10 रोजे, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि मैं 1 नेकी के बदले 10 नेकी के बराबर अजर दूंगा, पहली जुमरात महीने की, आखिरी जुमरात महीने की, और दरमियाना बुध जो कि 10 तारीख के बाद आता है, पहला बुध 10 तारीख के बाद पहला बुध, ये 3 मुस्तहब रोजे हैं। अगर इन रोजों में आसानी नहीं है आपके लिए, यानी जाना पड़ता है कहीं घूमना पड़ता है, तो एक अलग बात है, अगर आप साहिब खाना है यानी खातून खाना है तो आपके लिए चंदा मुश्किल नहीं होना चाहिए रोजे रखना, वरना जब भी मौका मिले कम से कम महीने में 3 रोजे, मदरसे की तालिबा होने के नाते कम से कम ये दिक्कत जहमत बर्दाश्त कर सकें, ताकि तालीम के साथ साथ आपका तकवा जो है वो मुकम्मल हो सके। इमाम से किसी ने पूछा कि हम मेवा खा के कुछ बचा हुआ फेंक देते, इमाम ने सख्ती से मना किया, और अक्सर हमारी आदत है, हमारे बच्चों की आदत है कि वो पिज्जा भी खाएंगे तो उसका क्रस्ट छोड़ देंगे, अब पिज्जा हट वालों ने उस क्रस्ट में जो है वो चीज डालना शुरू किया, खुदा के वास्ते इसको खा लो इसको छोड़ो लो, जब भी जो है वो बार वो डील लगती है बूफे की तो मेन पीस खा के मसाले वाला जो क्रस्ट और बर्गर के वो जो किनारे की चीजें हैं, या घर में जो रोटियां खाते हैं वो जो मोटा किनारा होता है उसको लोग छोड़ दिया करते हैं, अगर सब्जी गोश्त पका होगा तो बच्चे जो है वो गोश्त खा लेंगे सब्जी छोड़ देंगे। इसी तरह दावतों में आप देख लें हमारे यहाँ कितना इसराफ होता है, आधी आधी प्लेट का जो है खाना जो है वो लोग छोड़ देते हैं, और प्लेटों में माशाल्लाह निकालते ऐसे हैं कि एक साहब अपनी प्लेट में खाना निकाल के लाए, टेबल पे जैसे ही बैठे बहुत सारे लोग आकर उनकी प्लेट से निकालने के लिए, कहें क्या हुआ, कहला हम समझे कि ये डिश है, सॉरी हम ये आप अपने लिए निकाल के लाए, कहें जी मैं अपने लिए निकाल के लाया, बुरे वक्तों का पता नहीं कि मैं दूसरी मरतबा जाऊं तो खाना मिले या ना मिले, मैं खट्टा निकाल के लिए आया कि दावत ख़त्म होने तक इस पर इक्तफा करूंगा, और हो सका तो मैं अपने बच्चों को भी खिला दूंगा, और अगर फ़ोन कॉल आ गई तो जनान खाने में बेगम के पास भी भेज दूंगा, मैं नहीं चाहता कि वक्त से पहले जो है ये खाना खाऊं। तो ये हमारे हालात हैं, और जिस तरह जो है उसको वेस्ट किया जाता है, अभी एक क्लिप देख रहा था मैं बाहर की, तो उसमें बताया जा रहा था कि तकरीबन फ़कत आयरलैंड में $200 मिलियन का खाना जो है वो ज़ाया होता है, इतना ज़्यादा, आप किसी बाहर के आने वाले शख्स से पूछे तो वो आपको बताएगा इतना ज़ाया होता है खाना कि बता नहीं सकते आप, लोग खाना खरीदते हैं आधा खाते हैं और फेंक देते हैं, और वहाँ तो खाना क्या, मतलब लिबास फर्नीचर घड़ी आम चीज़ें, लोग जो है वो सड़कों पर डस्टबिन तो नहीं कह सकते, कबर्ड्स लगी हुई होती हैं, उन कबर्ड्स में लोग जो है वो चीज़ें रख देते हैं, और कभी आप खोल लें अगर गलती से, अगर आप कभी जाएं और खोल लें तो आपको पता चलेगा कि मैं शायद ये चेस डिपार्टमेंट में आ गई हूँ या किसी शॉपिंग सेंटर में, कि ऐसी चीज़ें बिल्कुल लगे कि नहीं, वहाँ आपकी मतलब परचेजिंग पावर ज़्यादा होती है तो लोग फेंक देते हैं और जाके दूसरे लोग जो है वो इस्तेमाल कर लें। इमाम शिशम से किसी ने पूछा कि इसराफ किसे कहते हैं, आप सुनिए गौर से सुनिए, ये आप और हमारे लिए मैसेज है, हम दिन में ये काम कितना करते हैं, और आज जाके आप अपने ऊपर निगाह डालें एहतसाब करें। इमाम से पूछा इसराफ किसे कहते हैं, इमाम ने कहा कि तुम पानी पियो और गिलास में थोड़ा सा पानी बचा दो, ये इसराफ है। अरे हम तो पूरी आधी कोल्ड ड्रिंक बचा देते हैं,
कि लोग क्या कहेंगे, इतने नियतें हैं कि पूरा एक एक घूंट भी आप पी गए, कुछ भी नहीं बचाया। अजीब अंदाज है लोगों का, आप किसी के जाए जरूरी है कुछ बचाना प्लेट में, क्यों? लोग समझेंगे खाना खा के नहीं आए अपने घर से, इतने भूखे। तो कोल्ड ड्रिंक तो बहुत दूर की बात, इमाम तो कह रहे हैं कि अगर पानी गिलास में थोड़ा सा बचा दो तो ये भी इसराफ है। इमाम ने सख्ती से मना किया कि जब भी खाना खाएं उसको छोड़ दें, या मेवा खाएं तो उसको जो है वो आधा खा के फेंक दें। बल्कि ये भी कहा गया है कि अगर मेवे का बीज जो ना खाया जा सके, मसलन खजूर का बीज आप नहीं खा सकते गुठली, तो उसको ऐसी जगह फेंको जहां इम्कान हो कि वो गुठली दोबारा उग सके। देखिए आप, ये है रीसाइक्लिंग। मगरिब में जो रीसाइक्लिंग पे तवज्जो दी जाती है कि आप जो टिन पैक हैं या प्लास्टिक की बॉटल्स हैं या जितनी भी चीज़ें आप इस्तेमाल करते हैं उसको एहतियात से आप जो है वो अपने डस्टबिन में डालें ताकि रिसाइकिल हो सके। इंग्लैंड में बाकायदा 3 कूड़ेदान होते हैं, 3, येलो ग्रीन ब्लू मुख्तलिफ कलर्स के। एक में किचन का कचरा होता है जिसमें रैपर्स बिस्किट के डब्बे वगैरह होते हैं, एक में कूड़ा जो घर का होता है वो होता है, एक में लिक्विड्स होते हैं। और अगर आपने मुतअल्लिका डब्बे में मुतअल्लिका कूड़ा नहीं डाला, यानी लिक्विड का कूड़ा जो है आपने रैपर्स में डाल दिया, रैपर्स का कूड़ा जो है किचन के गार्बेज में डाल दिया, तो आपके म्यूनिसिपल कमेटी वाले आके आपके घर के बाहर का जो कूड़ेदान है वो साफ नहीं करेंगे, पूरे महीने पड़ा रहेगा, सड़ता रहेगा। जब आप फोन करेंगे तो वो आएंगे, आपको बताएंगे कि आपने गलत जगह पर गलत डस्टबिन में गलत चीज़ डाल दी है। तो हम यहाँ पर माशाल्लाह कूड़े को इस्तेमाल ही नहीं करते हैं, बहुत नीट एंड क्लीन रखते हैं कूड़ेदान को, डस्टबिन को, कि क्या ज़रूरत है कूड़ेदान में कोई चीज़ डालने की। खवातीन जो है वो बाल बनाती हैं और पर्दा हटाया और खिड़की से बाहर जो है वो बाल और जो भी चीज़ें होती हैं वो फेंक देती हैं। क्या, अरे गली में जाएगा ना, अरे गली में जाएगा तो भाई गली वाले भी तो हैं, वो भी तो डिस्टर्ब होंगे, जो मक्खी मच्छर जो पैदा होंगे कूड़ा रैपर या खाने की चीज़ जो आप बाहर गंदी गली से कहते हैं, हमारे यहाँ एक वो है फ्लैटों के दरमियान जो गंदी गली या पतली गली होती है, वो आप देख लें किसी दिन आप जाकर के क्या हाल होता है। तो उसमें जो मक्खी मच्छर जो डेंगू फीवर वायरल फीवर जो पैदा होते हैं, इन चीज़ों से पैदा होते हैं। सदमा खैरात, देखिए हम लोग कितना सोच समझ के अपनी जेब से निकालते हैं। पहले बात तो ये हम कोशिश करते हैं कि खुम्स वगैरह भी बच जाए, सदमा खैरात तो बहुत दूर की बात है। इमाम ने एक दफ़ा रोज़े अरफा अपने घर का तमाम सान राह पर खुदा में दे दिया और किसी ने जो है तवज्जो दिलाई, परेशान होकर इमाम ये क्या कर रहे थे। इमाम ने कहा कि ऐसा काम करने से इंसान को आर महसूस नहीं होनी चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए कि जिसके बदले में उसको कदर मंजिलत में इजाफा हो। इन तमाम दर खसूसियात के बावजूद अपने चाहने वालों को नसीहत किया करते थे कि देखो हर रोज शाम के वक्त तुम्हारे आमाल इमाम के हुजूर पेश होते हैं, ऐसे बन जाओ कि जैसे इनके शियों को होना चाहिए। शबे जुमा तो आपने सुना ही होगा, लेकिन हर रोज शाम के वक्त भी आमाल पेश होते हैं। अगर इंसान जो है ये वतीरा अपना ले कि रोजाना अपने आप को शाम तक बख्शवा ले या गुनाह करे तो उसकी मगफिरत करवा ले, तो शाम तक कम अज कम जो है इंसान अल्लाह के हुजूर अपने इमाम के हुजूर सुरखुर हो सकता है। तो हफ्ते वार नहीं, सालाना नहीं, बल्कि यौमिया तौर पे अपने एहतसाब का एहतमाम कीजिए। और ये जहन में रखिए मगरिबैन से पहले यानी शाम के वक्त आपके आमाल जो है वो इमाम के सामने पेश होंगे। एतराफात, इमाम की शख्सियत का एतराफ ना सिर्फ शिया उनके मानने वालों बल्कि अगियार ने भी किया है। इब्न हजर असकलानी मशहूर अहले सुन्नत के आलिम दीन, आप कहते हैं कि आप तमाम लोगों में जलील कदर और अजीमुल मुरतबत थे, यानी आपकी शख्सियत तमाम लोगों में बरतर व अफजल और अजीम थे। यह इतराफ जो एक गैर शिया फर्द ने भी आपके सामने किया, बल्कि हजर असकलानी की एक किताब है सवायकुल मुहर्रका, जिसमें असहाब रसूल पर एक बाब बांधा है। और जब अली के फजाइल की बारी आई तो ये लिखा है कि जितनी फजीलतों की रिवायात इमाम अली हजरत अली से मनकूल हैं, मंसूब हैं, के बारे में मंसूब हैं, के बारे में मनकूल हैं, उतनी रिवायात किसी भी सहाबी रसूल से मंसूब नहीं। बहुत बड़े आलिम दीन, उनका ये जिसे कहते हैं एतराफ, और खुद इमाम रजा के बारे में इतराब कि आप तमाम लोगों में जलील कदर और अजीमुल मुर्तबत थे।
अब्दुल रहमान जामी मशहूर सूफी बुजुर्ग कहते हैं कि आपकी बातें यानी इमाम की इमाम अलैहिस्सलाम की बातें हकीमाना अमल दुरुस्त किरदार महफूज अनिल खता था। जब हम अपने आइम्मा को मासूम कहते हैं तो दलील के साथ कहते हैं, तवारीख के सबूत के साथ कहते हैं, हयात तैयबा की बातों को मद्देनजर कहते हैं कि अगर आप चाहें तो तारीख से उनकी सीरत से कोई ऐसा वाकया पेश करते हैं जिससे उनकी खता साबित हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह खुद तारीख इस बात पर गवाही देती नजर आती है कि हमारे अहले बैत हमारे आइम्मा तमाम के तमाम मासूम थे। मौलवी मुबीन हनफी जिनकी किताब वसीलतुन निजात मशहूर तारीख की किताब में आप फरमाते हैं, आपको विरासत में इल्म मा काना व मा यकून अता हुआ था, यानी आप का इल्म जहानों के इल्म पर मुहित था, जो हो जो हुआ और जो नहीं हुआ। करामात के हवाले से गुफ्तगू इंशाल्लाह मौका मिला तो हम आइंदा कभी करेंगे, क्योंकि आपका वक्त मुकम्मल हो गया है। जिस हिसाब से हम मवाद लाए थे लग यही रहा है कि शायद ये चार नशिस्तों पर ये गुफ्तगू मुकम्मल हो, तो चलें इसको हम यहाँ रखते हैं। अगर मुमकिन हुआ तो अगले हफ्ते, क्योंकि तेज़ ज़िलहज भी इनकी ज़िक़ादा भी इनकी शहादत है, अगर ना हुआ तो किसी और वक्त इंशाल्लाह आपकी हयात तैयबा के हवाले से इस गुफ्तगू को मुकम्मल कर देंगे। इस गुफ्तगू अब तक की गुफ्तगू से मुतालिक अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप कर सकते हैं। इससे पहले एक दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.